नमस्कार, मैं आपको मेरे ही लिखी हुई कुछ कविताय सुनाने जा रहा हूँ कुछ खास नहीं, कोई साथ नहीं है, घर के आंगन में अब पीपल की छाओ नहीं है दरवाजे की आड नहीं है, तेरी मेरी बात नहीं है, मिट्टी की दिवार नहीं है, उपलो का भंडार नहीं है बारिस में सोंधी खुश्वू, जो आथी थी दलानों से, तोड के लाते मक्के हम, खेतों और खलियानों से डिवरी की लौ में भी बातों की चासनी घुलती थी, कुछ तू कहता, कुछ मैं कहता, बात खतम नहीं होती थी रात बहुत हुई, सोजा अब, जब अम्मा डप्टा करती थी, चादर एक हमारी होती, एक ही खाट पर सोते थे लेकिन अब वो बात कहा है, दरवाजे पर खाट कहा है, देख कर एक दूसरे को मूँ फिरा अब लेते हैं, घर तो काफी बड़े हैं अपने, लेकिन दिन वो सपने हैं, कुछ खास नहीं, कोई साथ नहीं, घर के आंगन में अब पीपल की छाओ नहीं पर्षाईयों को बोलते मैंने कभी नहीं सुना, लोगों को बोलते मैंने हमेशा सुना, की पर्षाईयां साथ देती हैं पर ये सच नहीं, लोग एक एक कर जब तुम्हारी जिन्दगी से चले जाएंगे, तब पर्षाईयां भी अंधेरे में धीरे धीरे गायब हो जाएंगे कहने का सिर्व एक ही मतलब है, जब तक चकाचोंध है, तब तक सब मौन है, चाहे वो लोग हों या पर्षाईयां उनका रोना, उनका भी रोना देखकर मुझे रोना आया उनका रोना, उनका भी रोना देखकर मुझे रोना आया, इश्क समंदर है डूबने भी नहीं देता, खारे पानी में बस भीगोने आया जान लेना ही जब आखरी पड़ाव है इश्क का, वो भी तो तुम्हारे इश्क में मरने आया बात दिगर है न मार सके उसको, फिर उसको देखकर क्यों रोना आया इस तरह तो विखर जाएंगी सारी बाते, इस तरह तो विखर जाएंगी सारी बाते जिसे इकठा किये थे तुम कई सालों से और नफरत भी करीने से न तुम्हें करने आया, भूले तुम भी, भूले वो भी, भूले तुम भी, भूले वो भी, उन एहसासों को जिसे सहेजने की बात करते थे फिर सरे बाजार वो क्यों बिकने आया, गलतियां किस से नहीं होती सहब, उनने तो सिर्फ गलतियों को ही संजोने आया, उनका रोना, उनका भी रोना देखकर मुझे रोना आया एक छोटी सी और आखरी कलम पे है ये तंग आता हूँ जब अपनों से तना होता हूँ जब मिलों में भी क्या करूँ अब कहां जाओ मैं जब ये सोचता रहता हूँ तब साथ दिने आती है मेरे पास मेरी ये कलम जगाती है मेरे अंदर के जजबात सादे कागज के साथ लिखता हूँ मिटाता हूँ कोई गीत कोई गजल या कविता बनाता हूँ अपनी कलपनाओं में खो जाता हूँ भरता रहता हूँ इन पन्नों को शब्दों की चासनी बनाता हूँ मुस्कूराता हूँ गुनगुनाता हूँ कभी चुप सा हो जाता हूँ तंगाता हूँ जब अपनों से तनाहा होता हूँ जब मेलो मेरी ये मेरी चार कवीता है आपके सामने को धन्यों